What's up everybody, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, होप यू ऑल फाइन, दिस इज पीटर मैन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पीटर ड्रीम राइडर। और अभी जो टाइम हो रहा है वो हो रहा है सुबह के 6:42। तो बस अभी बहुत दिनों के बाद एक राइड पे जा रहा हूँ, लगभग 2 या 3 महीने बाद एक राइड पे जाने का प्लान बना है। तो ये एक नया ग्रुप है जो कि हमारा नॉर्थ बंगाल राइडर। तो ठीक है, लेट्स गो। और इन लोगों का सीखने का कोई टाइम नहीं होता, जब मैं कैमरा ऑन करता हूँ तभी लोग ये लोग सीखते हैं। तो बाकी सब बढ़िया। यहाँ पे है नेब्यूला, जिसका मैंने थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक कुछ चेंजेस किया, जैसे कि इसका 2 मिरर नया है, एक नेशनल फ्लैग है और ये छोटा सा बैक मैंने नया लगाया है। बाकी सब बढ़िया। चलो निकलते हैं, राइड पे चलते, फिर मैं आप लोगों को बाकी अपडेट देता हूँ। और इस बार बहुत सारे बाइक जाने वाला है, लगभग ग्रुप पर तो देखा कि 15 या 20 बाइक होने वाले हैं। तो जाके देखता हूँ कि कितना होने वाला है, बाकी अपडेट आप लोगों को आगे देता हूँ। ओके, तो अभी जो टाइम हो रहा है वो हो रहा है 7:05, 4 पकड़ के चलो। तो अभी यहाँ पे 1 2 3 4 और 5 अभी और भी बाइक आने वाले हैं। तो 7 बजे का हमारा रिपोर्टिंग टाइम था, हम तो टाइम पे आ गए, लेकिन बहुत सारे लोग अभी भी लेट हैं, सबको आने देते फिर निकलते हैं। ओके, तो हम लोग अभी ऑलरेडी टाइम से आधा घंटा लेट चल रहे हैं। तो बाकी सब आ गए हैं, बस अभी निकलने वाले। ये 6 अभी ज्वाइन हुआ और ये मेट्रो अभी ज्वाइन हुआ। बस अभी 5 मिनट में निकलते हैं यहाँ से। तो अभी हम लोग गए फालाकाटा पे और मेरा बाइक नेब्यूला इधर है और एक XSR इधर है और 6R किधर गया हमारा, ओ इधर है यहाँ पे, और बाकी सब बाइक्स इधर है। ओके, और हमारा एक बाइक का पंचर हो गया और एक बाइक का डिस्क रोटर बेंड हो गया, जिस वजह से पंचर वाला तो ठीक हो जाएगा, डिस्क रोटर वाला नहीं बता सकते। तो अभी यहाँ पे ब्रेकफास्ट करना है। टाइम हो रहा है सुबह के 8:45 हो रहे हैं अभी। तो लेट्स गो, आराम से चल रहे हैं। मैं भी टेल कर रहा हूँ इस बार, तो कुछ ज़्यादा ही मतलब बड़ा काम दे दिया इस बार मुझे, तो कुछ ज़्यादा ही रिस्पॉन्सिबल फील हो रहा है। ओके, तो राइट नाउ वी आर इन तेलीपारा। तो यहाँ से देख ही सकते हो, इधर जाने से धूपगुड़ी, इधर जाने से है बीरपारा, कुचबिहार, इधर जाने से होगा। और यहाँ पे बोर्ड पे भी देख ही सकते हो। और यहाँ पे हमारे सारे बाइक्स बस एक छोटा सा चाय ब्रेक के लिए रुके, और हमारे एक जो स्कूटी दिखाया था वो स्कूटी एक मतलब उसका उनके एक फ्रेंड के लिए रुक गए हैं। तो जिस वजह से वो भी थोड़ा पीछे है, जिस वजह से रुका हुआ हूँ। मैं तो टेल हूँ, मुझे तो रुकना ही पड़ेगा, तो पूरा ग्रुप रुक गया। बढ़िया है, सब लोग यहाँ पे बस। तो अभी हम लोग बस थोड़ी दूर और जाने से हम लोग पहुँच जाएंगे, लेकिन अभी और शुरू हो चुका है थोड़ा थोड़ा बारिश, और आगे एक लैंडस्लाइड भी मिला था हम लोगों को। यहाँ सुबह से सब लोग मिलके अभी रेनकोट पहन रहे हैं। मेरा तो ये वाला अलग है और वो वाला अलग है। तो लेट्स गो। ओके, तो हम लोग बहुत ही भयंकर पहले बारिश पे फंस गए थे। तो अभी हमें अपना होम स्टे का रास्ता नहीं मिल रहा है, तो बाकी सब राइडर्स तो इधर है और पीछे है। तो लेट्स गो, अभी देखते हैं। अभी का जो टाइम हो रहा है वो है 12:09 और बारिश भी नहीं रुक रहा है। व्यू ब्लॉक हो गया, लेकिन ये भी एक अलग तरीके का व्यू लग रहा है, मज़ा आ रहा है। लोकल बंदा ओके, तो अभी बहुत भयंकर वाला ऑफ रोड करके हम अभी कर रहे हैं ट्रैकिंग। पता नहीं कहाँ जा रहे हैं, मतलब हमारे ग्रुप के सारे लोग एग्जॉस्टेड हो गए हैं। इतना ख़राब, मतलब क्या बोलूँ, ऐसा रास्ता एकदम थर्ड क्लास रोड है। सभी लोग यहाँ पे ट्रैकिंग कर रहे हैं। अभी ये मेरा फ़ोन का क्या हुआ, जूम भी नहीं हो रहा है, लेकिन व्यू बढ़िया है। अभी चलो चलते हैं। वो सब बादल है उधर, पूरा थक गया यार, बाइक चला के थक गया। अभी यहाँ पे सोचे थे बारिश तो पूरा था उधर, अभी यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हो रहा है। तो लेट्स गो। अभी तो सोचे थे यहाँ पे रिवर था, वहाँ पे कुछ लोग नहाने के इरादे से भी आए थे। अभी देखते हैं क्या होता है। जाने के टाइम अगर हुआ तो आपको ऑफ रोडिंग वाला रोड भी दिखाता हूँ। ओह
तो हमारे कोई 2 राइडर सुबह गए हैं और बाकी सब आ रहे हैं, और बारिश की वजह से बहुत ज़्यादा स्लिपी हो गया है और हम जा रहे हैं उस होम स्टे पे। चलो लेट्स गो। अभी मैं तो एकदम फूक के पैर रख रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से अगर गिरे तो मेरा फ़ोन भी जाएगा, क्योंकि ये मिट्टी नहीं है, ये पत्थर है, और मेरे जो बम पे लगेगा वो तो बोनस ही है। तो ठीक है लेट्स गो। थक गया यार, बाइक चला के थक गया आज। ट्रैक करने से इतना नहीं थकता मैं, क्योंकि इतना एक हैवी मशीन है, उसे संभालो, फिर ऐसे पूरा रास्ता ऐसा ही है जैसे अभी देख रहे हो ना, पूरा रास्ता ऐसा ही था। चलो लेट्स गो। ओके, तो जो है यहाँ पे आने के लिए हम लोग सुबह 7 बजे से बाइक चला रहे थे। बढ़िया जगह, सिर्फ ये ट्रैक को छोड़ दे तो मतलब ऊपर से बारिश और सब लोग पूरा एग्जॉस्टेड हो गए, क्योंकि देखो यार अगर वैसे टाइम पे आते हो नॉर्मली टाइम पे तो बढ़िया, लेकिन अगर ऐसे रेनकोट पर पहन के आओ तो एकदम थर्ड क्लास। ऐसे जगह तो बहुत बढ़िया है, सिर्फ बारिश ने पूरा प्लान का चौपट कर दिया। ऐसे दिन पे अगर थोड़ा बारिश ना हुआ होता ना तो बहुत मज़ा आता यहाँ पे। तो अभी बस जूता फूता थोड़ा उतारते और थोड़ा चिल मारते। अभी जो टाइम हो रहा है वो लगभग दोपहर के 2:30 बज रहे हैं, और अभी हमारा चल रहा है लंच, जो कि हमने पहले से बता के रखा था, जिस वजह से हमें पूरा आके तैयार मिल गया। हम जितने टाइम पे घूम पे आए, तो यहाँ पे चिकन, राइस और शायद एक सब्ज़ी और प्याज वगैरह, बाकी सब बढ़िया। अभी बस हमारा खाना खा के हो गया है और हम लोग बस अभी निकलने वाले थे, और इतने में बारिश शुरू हो गया, तो सब लोग अभी इधर, और हमारे जैकेट वगैरह भी इधर है, तो क्या ही कर सकते हैं, लेट्स गो। और बीच में देखे थे 1-2 जगह पे थोड़ा थोड़ा लैंडस्लाइड भी हुआ था, जिस वजह से हम लोग वेट कर रहे हैं कि बारिश थोड़ा कम हो, उसके बाद हम लोग निकलेंगे। आज ना थोड़ा गलत ही पंगा ले लिया, इतना ज़्यादा कैमरा पे उतना ज़्यादा जस्टिफाई नहीं हो रहा होगा। ये पक्का से 70 से 85 डिग्री का हाई इंक्लाइन है, और ये वाला तो अभी चढ़ के आए हैं। एक बार हुलिया दिखा देता हूँ एक बार, ये देखो एक बार हुलिया, पूरा पसीने से भीग चुका हूँ, सारे लोग यहाँ पर बैठे हुए। ओके, तो हम सब आए थे इस तरफ से, बाप रे, तो हम सब आए थे इस तरफ से। यहाँ पे देख सकते हो अलीपुर 105 कुचबिहार नील कैवेज, ठीक है।
हम अपना नेक्स्ट स्टॉप लेने वाले हैं टेलीपारा, जो कि है 33 किलोमीटर। और इधर से हम लोग आए थे, इधर है सिलीगुड़ी, फटापुकुर, जलपाईगुड़ी, जहाँ भी जा सकते हो। और हम लोग गए थे इधर, मतलब इधर से कुछ बिहार से आके राइट टर्न लेके हम इधर गए। और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कौन सी जगह पे आप लोग यहाँ से जा सकते हो, क्या हुआ था, ठीक है। और राइड बहुत मस्त हो गया था, बीच में फिर से बारिश आ गया तो दिमाग थोड़ा ख़राब हो गया। अभी वापस से घर जा रहे हैं। और इधर है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, चलो लेट्स गो। ओके, तो अभी कुछ बिहार यहाँ से और 93 किलोमीटर से राइट नाउ वी आर इन टेलीपारा। और मेरा बाइक उधर है, यहाँ पे 2 बाइक, सारे लोग बस एक छोटा सा टी ब्रेक के लिए रुके हैं। तो आज का ब्लॉग करते हैं फ्रेंड, मिलता हूं मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आपका पूरा दिन का छोटा सा टाइम मुझे देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलता हूं मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।